तो आज मंगवाया मैंने अमेज़ॉन से ये स्टीम इन्हेलर। तो चलिए अनबॉक्स करते हैं इसको और देखते हैं कि ये सच में काम करता है या नहीं। लेट्स अनबॉक्स। अपेरेंटली इस पर कोई टेप या कोई सील नहीं थी। जब ये डिलीवर हुआ तो इसका पैकेट साथ में यूँ टेप करके उन्होंने दिया था। लेट मी जस्ट ओपन दिस एंड सी इसके अंदर क्या क्या है। चलिए इसको मैं यहाँ रख के खोल लेती हूँ। ऑल राइट, तो इसमें बेसिकली छोटा सा स्टीमर है विद एन अटैच्ड वायर। दिस इज द साइज ऑफ इट, लुक्स वेरी क्यूट। बेसिकली मैंने ये कोल्ड के लिए मंगाया क्योंकि मुझे कफ है काफ़ी ज़्यादा, तो उसके लिए मैंने इन्हेलर मंगाया। बट वी कैन ऑल्सो यूज़ इट फॉर फेशियल स्टीमर एज वेल। एंड इसका प्राइस भी बहुत सही था, इतना कुछ इसका ये महंगा नहीं पड़ा। इसका MRP इट्स गिवन टू बी 420 बट मुझे पड़ा है 350 रुपीज़ का। ये मैंने अमेज़ॉन से कल रात को ऑर्डर किया और कल भी काफ़ी लेट ऑर्डर किया रात को, और ये आज सुबह 10 बजे मुझे घर पे डिलीवर हो गया। सो दैट इज़ गुड। इसकी डिलीवरी भी अच्छी है एंड प्राइस भी इसका ठीक है। तो आई विल यूज़ इट एंड शेयर द रिव्यू विद यू गाइस। अगर आपको इसका लिंक चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिंक लिख देना एंड आई विल शेयर द लिंक विद यू गाइस। बहुत ही ईजीली ये ओपन हो जाता है। जस्ट आपको इसको ट्विस्ट करना है एंड ये ओपन हो जाएगा। ये इसका हीटिंग सिस्टम है एंड ये इसका बॉल है जिसमें आपको पानी डालना है। लेट मी जस्ट फिल सम वाटर इन हियर एंड सी के कैसे फंक्शन करता है। ऑलराइट, मैंने इसमें पानी भर लिया। लेट्स गिव दिस अ ट्राई वंस। बहुत ईजी है इसका ओपन एंड। ऑलराइट, तो मैं इसको एक बार प्लग करके देखती हूँ हाउ मच टाइम इट विल टेक टू स्टीम। तो इसमें कुछ ऐसा मेरे को कुछ ऑप्शंस नहीं दिख रहे हैं जिससे मैं अपना हीट प्रेफरेंस सिलेक्ट कर सकूँ। दिस इज ओनली what it is. Okay, let's see how much time it takes to heat up. There is no light to indicate कि ये heat हो रहा है या नहीं हो रहा है, but let's wait. Alright, तो अभी कुछ ही मिनट हुए हैं इसको चार्ज होते हुए और ये देखिए इसमें से स्टीम निकलनी शुरू हो गई। So it does work really fast for now. Nice.